हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हो आप? तो यहाँ आज मैं आज शाम से वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ। तो यहाँ मेरा चाय बन रहा है शाम का। और यहाँ मेरा चाय बन गया तो मैं उस पर कुकर चढ़ा दी हूँ इसमें आलू उबालने के लिए और चाय छान रही हूँ। तो अभी मौसम भी बहुत ख़राब चल रहा है। आप लोग बताइएगा कि आप लोगों के यहाँ कैसा मौसम है। इधर तो बहुत बारिश हो रही है। और यहाँ मेरा चाय छना रहा है। तो यहाँ पे मेरा चाय बन गया है और मैं जा रही हूँ और इसमें मैं आलू डाल रही हूँ कुकर में उबालने के लिए। और यहाँ पे मेरा आलू उबाल गया तो मैं निकाल ली हूँ। और मस्टर्ड ऑयल डाल करके मैं इसमें हरी मिर्ची का एक तड़का लगा रही हूँ। और जब तक हरी मिर्ची कुछ पक गया तो इसमें मैं ये प्याज डाल दी हूँ। और प्याज जब मेरा भून आ गया तो मैं इसमें आलू का जो मैं भरता बनाई थी उसको मैं डाल दी हूँ। और यहाँ भून करके उसको मैं निकाल ली हूँ। और उसी कढ़ाई में फिर से मैं ये लाल मिर्ची का फोरन रख करके मैं मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। और ये पंच फोरन का अपन फिर से फोरन लगाई हूँ। और प्याज का ये फोरन डाल रही हूँ मैं। और ये टमाटो जो था इसको मैं काट करके रखी थी तो मैं डाल दी हूँ। ये मीठा चटनी टमाटो का मैं बना रही हूँ। तो सभी आदमी जानते हैं बनाना तो इसलिए मैंने ही शेयर की हूँ। और यहाँ पे मेरा ये चटनी बन करके रेडी हो गया है। मैं ट्रांसफ़र कर ली हूँ दूसरे बोल में। और यहाँ पे मैं ये कुछ हरे धनिया और एक साबुत मिर्ची को मैं भूनी हूँ। और यहाँ मैं इसका मिक्सी जार में रख करके पीसने जा रही हूँ। थोड़ा सा नमक डाल दी हूँ। और ये चीनी है और ये आम का अचार है। इसमें पानी डाल करके इसका एक चटनी बना लेंगे। बहुत अच्छा इसका चटनी बनता है, टेस्टी। और यहाँ पर ये मेरा चटनी बन करके रेडी हो गया है। और यहाँ पर ये मेरा चटनी बन करके रेडी हो गया है। और इधर मैं ये आलू का पराठा बना रही हूँ। आप लोग देखे हैं ये भरता मैं भुनी थी उसी को मैं भर करके ये बना रही हूँ। तो ये आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर थोड़ा भी अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नहीं रहिएगा तो तब तक के लिए